कि जो लड़के परदेश में रहकर बीमार पड़ जाते हैं और फिर भी वो अपना काम करते हैं ताकि वो अपने घर का खर्च उठा सकें, तो उनकी कुछ फीलिंग्स मैंने शेयर करी हैं। सुनिए ज़रा कि बड़ी याद आती है घर की, मगर घर जा नहीं सकता। मैं कितनी तकलीफ़ में रहता हूँ किसी को बता नहीं सकता। इतना दर्द रहता है फिर भी ड्यूटी जाना पड़ता है। हाथों में छाले पड़ गए हैं फिर भी रोटी पकाना पड़ता है। उठ नहीं सकता हूँ माँ, दर्द से मन व्याकुल है। क्या करूँ फिर भी रोज़ काम को जाना पड़ता है। ऐसी होती है लड़कों की ज़िंदगी साहब, इन्हें तो हर फर्ज निभाना पड़ता है।